आज आए हैं फार्म पे और फार्म पे सुबह के बज रहे हैं 11। और जैसा कि देख सकते हैं उस दिन हम लोग आए थे, मोटर निकाली हुई थी, मोटर बरी हुई थी, उसको पूरा रिपेयर करके लाए हैं। अब दोबारा जो ट्यूबवेल है उसमें मोटर डाल रहे हैं, उसकी पूरी सेटिंग बनानी पड़ती है।